देखो देखो दोस्तों, कैसे पापा की परियां शादी में जाने के लिए इस कमाल की गैजेट से जीभ को लाल कर रही है। क्या सच में इस लड़की ने कमाल की गैजेट से पूरे अपनी जीभ और होठ को आसानी से रंग लेती है? इसे जांच करने के लिए ये गरीब लड़का अपने बाजार से अपनी गर्लफ्रेंड की शादी में देने के लिए इस गजब गैजेट्स को ले आता है और अब गैजेट्स की पैकेट को फाड़कर सावधानी से अनबॉक्सिंग कर लेता है, जिसके बाद कॉलगेट की सील खोलकर अब इसे ब्रश पर गिराकर जीभ को रंगता है। तो क्या सच में पापा की परियां की कमाल की गैजेट्स रंग बिरंगी जीभ रंगने में काम में आएगी? उसे देखने से पहले बेटे, मुझे इग्नोर मत करना। मैं दुर्गा माता हूँ। आज जो भी मुझसे मांगेगा मैं तुम्हें दूंगी, मगर तुम्हें मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक कर फॉलो करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय माता दी जरूर लिख देना। लास्ट में जब लड़का कोलगेट को लेकर जीभ को रंगता है तो सच में परियां की गैजेट्स कमाल की थी।